हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द हैप्पी नर्सिंग एजुकेशन। उम्मीद है आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। हम आरआरबी के लिए प्रैक्टिस पेपर की शुरुआत कर चुके हैं। आज दूसरा पेपर सोल्व करेंगे। हम अब टफ एमसीक्यू सोल्व करेंगे और पेपर का लेवल भी टफ करेंगे, जिससे आपकी तैयारी अच्छी तरह हो। ज़्यादा समय ना गवाते हुए सेशन की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट एमसीक्यू इज: The nurse is speaking at a community meeting about personal responsibility for health promotion. A participant asks about chiropractic treatment for illness. What should be the focus of the nurse response? Option A: electrical energy fields. Option B: spinal column manipulation. Option C: mind body balance. Option D: exercise of joint. chiropractic ट्रीटमेंट में बोन के अलाइनमेंट पे काम करते हैं। हमारा जो मोस्टली वर्क है वो स्पाइन कोड पे है। जो भी प्रॉब्लम हो रहा है वो स्पाइन की वजह से हो रहा है। रीज़न क्या है कि हम भूल गए हैं कि बैठना कैसे है, चलना कैसे है और सोना कैसे है। बेड पोस्चर के कारण, मान लो मोबाइल के यूज़ की वजह से नेक झुका रहता है, उससे कंटिन्यूस नेक पर प्रेशर बना रहता है और सर्वाइकल पेन होता है। उसकी वजह से बॉडी एक, हेडेक, चक्कर आना जैसे बहुत से प्रॉब्लम होते हैं। चिरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट में मिसिंग अलाइनमेंट हो गया है, उसे हाथों से प्रेस करके स्पाइनल कोड को प्रॉपर अलाइनमेंट में लाना, उसे हम चिरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट कहेंगे। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन बी, स्पाइनल कोड मैनिपुलेशन। दूसरा एमसीक्यू है: विच नर्सिंग असेसमेंट फाइंडिंग्स इंडिकेट्स द प्रेजेंस ऑफ इंग्वाइनल हर्निया ऑन अ चाइल्ड। कौन सा असेसमेंट बच्चों में इंग्वाइनल हर्निया को इंडिकेट करता है? ऑप्शन ए: रिपोर्ट्स ऑफ डिफिकल्टी डिफेकेटिंग। ऑप्शन बी: रिपोर्ट्स ऑफ ड्रिबलिंग यूरिनरी सिस्टम। ऑप्शन सी: absence of the testes within a scrotum. Option D: painless glorine swelling noticed when the child cries. इंग्वाइनल हर्निया में बच्चों में जब बच्चा रोता है तो इंग्वाइनल रीजन में स्वेलिंग हो जाता है। A client with an extremity burn injury has undergo a fasciotomy. The nurse prepared to provide which type of wound care to the fasciotomy site. पेशेंट है, उसे पूरी बॉडी में बर्न इंजरी हुई है, उसे फेसेटोमी किया है। जो नर्स है वो वुंड को कैसे कवर करेगी? ऑप्शन ए: ड्राई स्टेराइल ड्रेसिंग। ऑप्शन बी: हाइड्रोकोलोइड ड्रेसिंग। ऑप्शन सी: वेट स्टेराइल सलाइन ड्रेसिंग। ऑप्शन डी: 1/2 स्ट्रेंच्ड प्रोविडन आयोडीन ड्रेसिंग। राइट आंसर इज ऑप्शन सी, वेट स्टेराइल सलाइन ड्रेसिंग. The nurse create a post-operative plan of a care for a client undergo a arthroscopy. The nurse should include which priority action in the plan? नर्स पोस्ट ऑपरेटिव प्लान बना रही है एथरोस्कोपी वाले पेशेंट में, तो कौन सी प्रायोरिटी फर्स्ट आएगी? यहाँ पे एथरोस्कोपी का मतलब है कि स्मॉल इंसिजन दे के जॉइंट में जो प्रॉब्लम हो रहा है उसे एग्जामिन करना है, उसे हम एथरोस्कोपी बोलेंगे। ऑप्शन ए: मॉनिटर इनटेक एंड आउटपुट। Option B: assess the complete blood cell count result. Option C: assess the tissue at the surgical site. Option D: monitor the area for numbness and tingling. Right answer is option D: monitor the area for numbness and tingling. The nurse assess a peripheral intravenous IV dressing and notes that is damp and the tap is loose. What action should the nurse take initially? नर्स असेस कर रही है पेरिफेरल वेनस आईवी लाइन को। वो नोट करती है कि लाइन डैम्प और लूज है। नर्स सबसे पहले क्या एक्शन लेगी? ऑप्शन ए: स्टॉप द इन्फ्यूजन इमीडिएटली। ऑप्शन बी: गैदर अ सप्लाई नीडेड टू इंसर्ट अ न्यू ट्यूब। ऑप्शन सी: एंश्योर ऑल आईवी ट्यूबिंग कनेक्शन आर टाइट। ऑप्शन डी: अप्लाई अ स्टेराइल ओक्लूसिव ड्रेसिंग. Right answer is option C, ensure all IV tubing connection are tightly. A preschooler with a history of cleft palate. Repairs come to the clinical for routine well child checkup to determine whether this child experiencing a long-term effect of cleft palate. Which question should the nurse ask the patient?
क्लेप पैलेट रिपेयर वाला बच्चा रूटीन चेकअप के लिए आता है। वो चाइल्ड लंबे समय से क्लेप पैलेट से गुजर रहा है। वो जानने के लिए कौन सा सवाल करेंगे? ऑप्शन ए, डज द चाइल्ड प्ले विथ imaginary फ्रेंड्स? ऑप्शन बी, was the child recently treated for pneumonia? ऑप्शन सी, does the child respond when called by name? ऑप्शन डी, has the child has had a difficulty swallowing food? Right answer is option C, does the child responds when the called by name? The nurse is caring for a client who is receiving tacrolimus drug daily. Which findings indicates to the nurse that the client is experiencing an adverse effect of the medication? नर्स केयर कर रही है उस पेशेंट को, टेक्रोलिमस ड्रग चालू है। कौन सा फाइंडिंग्स को नर्स असेस करेगी कि पेशेंट को साइड इफेक्ट हो रहा है? ऑप्शन ए, हाइपोटेंशन। ऑप्शन बी, फोटोफोबिया। ऑप्शन सी, प्रोफ्यूज स्वेटिंग। ऑप्शन डी, डिक्रीज इन यूरिन आउट। टेक्रोलिमस ड्रग मॉडरेट टू सीवियर एटोपिक डर्मेटाइटिस को ट्रीट करने में यूज होता है। राइट आंसर इज ऑप्शन डी, डिक्रीज इन यूरिन आउटपुट। The period of 12th 5-year plan of the government of India is option A, 2010 to 2015. Option B, 2012 to 2017. Option C, 2011 to 2016. Option D, 2013 to 2018. Right answer is option B, 2012 to 2017. Which of the following pre-packed STI RTI kit for the treatment of vaginitis? वजाइनाइटिस की ट्रीटमेंट में STI और RTI किट का कलर कौन सा आएगा? ऑप्शन ए, ग्रे कलर। ऑप्शन बी, वाइट कलर। ऑप्शन सी, ग्रीन कलर। ऑप्शन डी, येलो कलर। राइट आंसर इज ऑप्शन सी, ग्रीन कलर. A client has been newly diagnosed with hypothyroidism and will take levothyroxine 50 mcg per day by mouth. As part of the teaching plan, the nurse emphasized that this medication. एक क्लाइंट है, उसे न्यूली डायग्नोस हुआ है हाइपोथायरॉइडिज्म और लेवोथायरोक्सिन 50 mcg पर डे डेली चालू है. अस फॉर टीचिंग प्लान क्या असेस करेंगे? ऑप्शन ए, विल डिक्रीज द क्लाइंट हार्ट रेट. ऑप्शन बी, मस्ट बी स्टोर इन अ डार्क कंटेनर. ऑप्शन सी, may decrease the client energy level. Option D, should be taken in the morning. Right answer is option D, should be taken in the morning. The nurse is performing a neurological assessment on a client post right CVA. Which findings, if observed by the nurse, would warrant immediate attention? नर्स न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट कर रही है राइट CVA वाले पेशेंट में. नर्स कौन से फाइंडिंग्स को देख के इमीडिएट एक्शन देंगी? ऑप्शन ए, डिक्रीज इन लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस. ऑप्शन बी, लॉस ऑफ ब्लैडर कंट्रोल. ऑप्शन सी, अल्टर सेंसेशन टू स्टिमुलाई. ऑप्शन डी, इमोशनल एबिलिटी. राइट आंसर इज ऑप्शन ए, डिक्रीज इन लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस. A child who has recently been diagnosed with cystic fibrosis is in a pediatric clinic where a nurse is performing an assessment. Which later findings of this disease would the nurse not expected to see at the time? एक बच्चा है जिसे हाल ही में सिस्टिक फाइब्रोसिस डिटेक्ट हुआ है पीडियाट्रिक क्लिनिक में. नर्स को इस बीमारी के बारे में बाद में कौन से सिम्टम्स की उम्मीद नहीं होगी? ऑप्शन ए, पॉजिटिव स्वीट टेस्ट. ऑप्शन बी, बल्कि ग्रेसी टूल. ऑप्शन सी, मोइस्ट रिप्रोडक्टिव कफ. ऑप्शन डी, मिकोनियम इलियस. राइट आंसर इज ऑप्शन सी, मोइस्ट प्रोडक्टिव कफ. 4-year-old चाइल्ड न्यूली एडमिट हुआ है रेब्डोमायोसार्कोमा की वजह से. नर्स कौन से एरिया को ज़्यादा अटेंशन देगी? ऑप्शन ए, द लेग बोन्स. ऑप्शन बी, द किडनीज. ऑप्शन सी, द सेरिबेलम. ऑप्शन डी, ऑल स्ट्रेट मसल्स. राइट आंसर इज ऑप्शन डी, ऑल स्ट्रेट मसल्स. रेब्डोमायोसार्कोमा एक रेयर टाइप का कैंसर है जिसमें सॉफ्ट टिश्यू कार्सिनोमा से भी जाना जाता है. मेड्यूला ऑब्लोंगेटा डेवलप्स फ्रॉम. मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कहाँ डेवलप होता है? ऑप्शन ए,
माइलेनसेफेलॉन, ऑप्शन बी मेटासेफेलॉन, ऑप्शन सी डाइसेफेलॉन, ऑप्शन डी टेलेनसेफेलॉन. राइट आंसर इज माइलेनसेफेलॉन, ऑप्शन ए. मैच दी फॉलोइंग, क्रॉस मैच करना है. टाइप ऑफ इंसिजन और उसका यूज दिया गया है दूसरे साइड पे. कोचर इंसिजन है, मैलाड इंसिजन, लेंज इंसिजन, प्लेनस्टियल इंसिजन, रुथरफोर्ड मॉरिसन इंसिजन. और दूसरे साइड पे उसका यूज दिया गया है कोलोनिक रिसेक्शन, ओपन एपेरेक्टोमी, सीजरन सेक्शन, ओपन कोलेसिस्टेक्टोमी, असेस्टो पेल्विस. राइट आंसर है ऑप्शन ए. कोचर इंसिजन में आएगा ओपन कोलेसिस्टेक्टोमी. मेलाड इंसिजन में आएगा असेस्टो पेल्विस. लेंज इंसिजन में आएगा ओपन एपेंडेक्टोमी. प्लेनेस्टियल में आएगा सीजरियन सेक्शन. रुथरफोर्ड मॉरिसन इंसिजन में आएगा कोलोनिक रिसेक्शन. राइट आंसर इज ऑप्शन ए. दूसरा भी मैच दी फॉलोइंग है. वन पार्ट दिया गया है और उसका सिम्टम्स दिया गया है. स्ट्रॉबेरी टंग, स्ट्रॉबेरी वजाइना, स्ट्रॉबेरी गम्स, स्ट्रॉबेरी स्कल, स्ट्रॉबेरी गोल ब्लैडर, स्ट्रॉबेरी स्किन. सिंड्रोम में है ट्रिकोनास, एडवर्ड सिंड्रोम, कोलेस्टेरोसिस, कावासाकी डिसीज, सर्कोडोसिस, वेंजर्स. यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन है स्ट्रॉबेरी टंग में आएगा कावासाकी डिसीज. स्ट्रॉबेरी वजाइना में आएगा ट्रिकोनास. स्ट्रॉबेरी गम में आएगा वेंजर. स्ट्रॉबेरी स्कल डी में आएगा एडवर्ड सिंड्रोम. स्ट्रॉबेरी गोल ब्लैडर कोलेस्टेरोसिस. स्ट्रॉबेरी स्किन सर्कोइडोसिस. राइट आंसर इज ऑप्शन ए. विच ऑफ द फॉलोइंग रीनल कैलकुलाई इज सीन एसोसिएट विद प्रोटीयस इन्फेक्शन. कौन से कैलकुलस प्रोटीयस इन्फेक्शन के साथ एसोसिएट किया जाता है. ऑप्शन ए कैल्शियम ऑक्जेलेट, ऑप्शन बी यूरिक एसिड, ऑप्शन सी जेंथिन, ऑप्शन डी स्ट्रोवाइड. राइट आंसर इज ऑप्शन बी, ऑप्शन डी स्ट्रोवाइड. ऑल ऑफ द फॉलोइंग आर सेल्यूलर अडेप्टेशन एक्सेप्ट. नीचे दिए गए ऑप्शन में से सेल्यूलर अडेप्टेशन नहीं है. ऑप्शन ए हाइपरट्रॉफी, ऑप्शन बी हाइपरप्लाजिया, ऑप्शन सी एट्रोफी, ऑप्शन डी मेटाप्लाजिया. राइट आंसर इज ऑप्शन सी एट्रोफी. द कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल मेडिसिन वॉज फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड बाय. सोशल मेडिसिन का फर्स्ट कॉन्सेप्ट किसने दिया था. ऑप्शन ए न्यूमैन एंड विर्चो, ऑप्शन बी रॉबर्ट ग्रोथिजर, ऑप्शन सी जॉन राइल, ऑप्शन डी रिनेसेंट. राइट आंसर इज ऑप्शन ए न्यूमैन एंड विर्चो. बेस्ट मेथड फॉर कलेक्टिंग वाइटल स्टैटिस्टिक इन इंडिया इज. इंडिया में वाइटल स्टैटिस्टिक को कलेक्ट करने में बेस्ट मेथड कौन सी है. ऑप्शन ए एक्टिव सर्वेलेंस, ऑप्शन बी पैसिव सर्वेलेंस, ऑप्शन सी सेंटाइल सर्वेलेंस, ऑप्शन डी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग. राइट आंसर इज ऑप्शन सी सेंटेनाइल सर्वेलेंस. Which of the following branches of sociology studies the relationship between organism and environment? सोशियोलॉजी की कौन सी शाखा है जिसमें ऑर्गेनिज्म और एनवायरनमेंट के बीच का रिलेशनशिप दिखाया गया है. ऑप्शन ए अर्गोनॉमिक्स, ऑप्शन बी सोशल फिजियोलॉजी, ऑप्शन सी इकोलॉजी, ऑप्शन डी सोशल पैथोलॉजी. राइट आंसर इज ऑप्शन सी इकोलॉजी. PQLI का कौन सा इंडिकेट्स नहीं होगा. PQLI का फुल फॉर्म है फिजिकल क्वालिटी ऑफ लाइफ इंडेक्स. ऑप्शन ए लिटरेसी रेट, ऑप्शन बी पर कैपिटा GNP, ऑप्शन सी IMR, ऑप्शन डी लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट दी 1 year. राइट आंसर इज ऑप्शन बी पर कैपिटा GNP. The current concept of health promotion and the related activities leads to. हेल्थ प्रमोशन एंड हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटीज़ का करंट कॉन्सेप्ट क्या है. ऑप्शन ए बेटर हेल्थ सर्विसेज यूजेस,
ऑप्शन बी adaptation for prophylactic services, ऑप्शन सी critical awareness and lifestyle changes, ऑप्शन डी better treatment of a problem. Right answer is option C, critical awareness and lifestyle changes. Also iceberg phenomena accept. आइसबर्ग फिनोमेना शो नहीं करता. ऑप्शन ए इन्फ्लुएंजा, ऑप्शन बी हेपेटाइटिस, ऑप्शन सी पोलियो, ऑप्शन डी चिकन पॉक्स. राइट आंसर इज ऑप्शन डी चिकन पॉक्स. द कॉन्सेप्ट ऑफ लेवल ऑफ प्रिवेंशन एट. लेवल ऑफ प्रिवेंशन का कॉन्सेप्ट क्या है? ऑप्शन ए असर्टेनिंग द प्रमोशन ऑफ डिजीज, ऑप्शन बी इरेडिकेशन ऑफ डिसीज, ऑप्शन सी प्रिवेंशन इपिडेमिक्स, ऑप्शन डी intervening in the natural history of disease. Right answer is option D, intervening the natural history of disease. आपको कुछ भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिए. चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू.